फ्रेंड्स, आज हम केमिकल्स की दिवाली बनाएंगे। केमिकल से कैसे पटाखे फूटते हैं ये आज हम देखेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हमको क्या करना है, हमने पहले एक कॉनिकल फ्लास्क ले लिया है जिसमें H2SO4 लिया है। ठीक है, और इसमें हम क्या करेंगे, थोड़े से जिंक ग्रैन्युलस डाल देंगे जिससे क्या होगा, जिंक ग्रैन्युलस H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट करके गैस रिलीज करता है जिसको जलाने पर उसमें पॉप पॉप की साउंड आती है। ठीक है ना, जिससे ऐसा लगता है कि पटाखे फूट रहे हैं। ठीक है, तो आज इसको मैं परफॉर्म नहीं करता हूँ, आपसे परफॉर्म करवाता हूँ। कृष्णा आप आ जाओ, इन जिंक ग्रैन्युलस को डाल दो, इसमें डाल दिया। हम इसको ढक देते हैं। अच्छा, ढकते क्यों है, क्योंकि इसमें से जो गैस रिलीज हो रही है वो निकल नहीं जाएगी। ठीक है, इसीलिए इसको ढक के रखना है। ठीक है, मैं जलाता हूँ जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, मैं जब कहूँ इसको हटा देना। ठीक है, थोड़ा सा भी गैस जिससे ज्यादा रिलीज होगी तो साउंड हमारी अच्छी आएगी। थोड़ा सा आप दूर हटा, तो इसमें ब्रश ढक दो। इसमें क्या हुआ है कि जो अभी गैस है वो थोड़ी सी रिलीज हुई है जिसकी वजह से इसमें जो पॉप पॉप की साउंड है बहुत ही लो आई है। ठीक है, एक बार और परफॉर्म करके देख लेते हैं। थोड़ी देर वेट करते हैं जिससे कि गैस और रिलीज हो जाए और पॉप पॉप की साउंड अच्छी आएगी। चलो एक बार और ट्राई करते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, हमारी पॉप पॉप की साउंड है। इससे ये कंफर्म होता है कि इसमें से जो गैस रिलीज हो रही है वो क्या है, हाइड्रोजन गैस। ओके, समझ में आ गया? आ गया।